I would like to invite our honorable ministers, Shri Devendra Fadnavis, Shri Nitin Gadkari ji, Shri Suresh Prabhu, Shri Anand Kite, Shri Ravindra Chauhan, Shri Vinayak Rao, and Shri Uday Samant to kindly come forward and unveil the plinth. राष्ट्राच्या आयुष्यातले काही मोठे क्षण असतात, काही महत्त्वाचे क्षण असतात, ते राष्ट्राला प्रगती पथावर एका वेगाने घेऊन जातात. ज्या वेगाने आज भारताची आगेकूच अक्षरशः सगळ्या देशांना होते. With a lot of efforts being put individually and together for socio-economic development of the region, I'm sure there's a lot to look forward at the Jaigarh Fort, which is now dedicated to the nation. आज या मंडपामध्ये प्रतिकात्मक स्वरूपामध्ये हे प्लिंथचं अनावरण होणार आहे. या सगळ्या मान्यवरांच्या शुभ हस्ते मनामध्ये प्रगतीचा वेळ घेतला की अशी एकापेक्षा एक प्रगती पथावरची पावलं राष्ट्राची पडत जातात. माननीय देवेंद्रजींना विनंती करेन की त्यांनी जयगड बंदराचं राष्ट्राला समर्पण आता इथे करायचं आहे. महाराष्ट्र राज्याच्या वतीनं हा प्रकल्प, हा प्रोजेक्ट देशाच्या वतीनं माननीय नितीनजी स्वीकारतील. एका फ्लोरल पॅटर्नच्या स्वरूपामध्ये मी माननीय देवेंद्रजींना विनंती करीन की फ्लोरल पॅटर्न त्यांनी माननीय नितीनजींकडे सुपूर्द करावी आणि जयगड बंदराचं राष्ट्राला समर्पण केल्याचं आपण जाहीर करू. आणि ही जयगड बंदराची सूत्र आता महाराष्ट्र राज्याकडून केंद्र सरकारकडे जातील, याचाच अर्थ ती राष्ट्राला समर्पित होतील. जयगड बंदराचं राष्ट्राला समर्पण एका फ्लोरल पॅटर्नच्या माध्यमातून आपल्या समोर साकार. म्हणजे महाराष्ट्रातले ख्यातनाम लेखक होऊन गेले बप्पू काळे, ते असं म्हणायचं की दर दोन माणसांच्या मध्ये तुम्ही भिंती बांधू नका, दोन माणसांच्या मध्ये पूल बांधा, म्हणजे संपूर्ण राष्ट्र संघटित होईल. बप्पू काळ्यांचं हे वाक्य केंद्र सरकारचे मंत्री माननीय नितीनजी गडकरी यांनी खूप गांभीर्याने घेतलं. माननीय भूवहन व महामार्ग आणि नौकावहन मंत्री भारत सरकार माननीय नितीनजींच्या खात्यामध्ये आजवर देशातले किती पूल जमा झाले माहिती नाही, पण आपल्या सगळ्यांना ठाऊक आहे की अत्यंत कार्यक्षम आणि दर दोन माणसांच्या मध्ये नाही तर या देशातल्या दोन कुठल्याही दोन स्पॉट्स मध्ये जिथे आवश्यक वाटतं तिथे हा माणूस उत्कृष्टपणे पूल बांधून या देशाला एका वेगळ्या वेगाने प्रगतीच्या दिशेने घेऊन जातोय. जयगड बंदर हे फक्त व्यवसायाच्याच नव्हे तर प्रदेशाच्या सामाजिक आणि आर्थिक विकासाच्या दृष्टीनं आणि सागरमाला प्रकल्पाच्या दृष्टीनं कसं महत्वाचं आहे. This was a dream project for all of us at JSW for a long time. So, and we've been working to develop this port since 2006. And the first foundation school was laid to develop the port. This was a completely green field, there was no activity here. And we got tremendous support from the state government, from the assembly government, from the local authorities of the station, from the people of this whole area. And they had never seen, you know, Kokan, as you know, has not done much of development. There is not too much development, too much industries. The fishermen from the people. फॅसिलिटीज that has given a lot of benefit to the local area, and that's the whole purpose. When you do development, any industrial or any sort of development, unless the people of that region do not benefit, then the whole purpose of that development is to die. That's the natural philosophy and the belief that we at JSW group we have very strong belief. And that is
worked very well. And today, we are very fortunate and very happy that today the top leaders of our country, the top leaders of our country and of our state, they are all going to be here in your presence. And we are all coming here to dedicate this port, which is going to become a mega port in a few years' time. We all are coming here to dedicate this. This port today receives one of the largest vessel that India has ever received as a country. Yeah, please, you karta hai na de. From here it will get transferred to Dulmex, which is in this area. It will become Valimex compliant port, and based on that, the Mahabay for a very long time. But unfortunately, for different reasons, decisions were not taken, and this project didn't happen. So I mentioned this to Mr. Devendra Fadnavis, the Chief Minister of Maharashtra, and Mr. Suresh Prabhu, Railway Minister. And in one meeting, they sorted out the matter and they said, whenever you want to lay the foundation stone, both of us will be there on this site to lay the foundation stone, because this can actually become a big major boost to the Maharashtra's economic development, and especially Konkan's, Konkan region's economic development. As you know, when this Konkan Railway was built many years ago, the Konkan got a first development deal up there. And this, now we are connecting to west to east railway connectivity, Jaigarh to Dindi, and then from Chitroon to Karar is another section which has to get connected, which is being done by Shapurji Palaji. So once that gets connected, then we Jaigarh port gets connected to the hinterland of Pune, Sholapur, Kolhapur, up to Hyderabad, Thane. All this area becomes, this port becomes the main port for that traffic. And then this will be a big boost to the whole region, because today they are all going to either Mumbai port or to JNPT, and that is a congested area, congested port, and too much traffic is there already. So this can really release a lot of capacity from those ports and attract that traffic, and it will also be cost effective for those people. So I think this government of Prime Minister Modi is very focused on infrastructure development and are giving whatever is required support to the industries or to the developers to come forward and develop the infrastructure. And that is what, friends, we need in this country. If we can fix the issue of infrastructure, if we can become as efficient infrastructure as we should be, then our country can easily grow at the rate of 10 to 12% on GDP every year. Because it is the infrastructure which makes us expensive, and the competitiveness of our industry gets impacted because of lack of infrastructure. So I think with these words, I would once again like to welcome you, and I hope you have a good stay here in Jaigarh. It's a very beautiful area, very charming area, a lot of beaches. If you get time, please visit the various beaches. Gangpati Phule is very, very close by, so please do visit Gangpati Phule. But there are other beaches, virgin beaches here, which are really beautiful. And JSW Group is doing infrastructure, is doing everything to maintain the cleanliness and the upkeep of the beaches, and we are doing everything to make sure that we don't take anything away from the nature, and rather we give back to nature and to the people of this area. So once again, thank you. And I'll hand over to Captain Sharma. After that, if you have any questions, it will be my pleasure to take them. Thank you, friends. Thank you for coming all the way. I'm sure it's not very easy for you. I have been very nice to do this project. And sincerely, once again, thank you for taking your time out and coming all the way. And I hope you will enjoy the stay as Sajanji has told you. This place is as beautiful as you would find any other place in India, especially the beaches which you talked about. Now, coming back to this particular event, Jaigarh Port in 2007 was a rocky enclave here, and we brought the first ship in
have designed the public office with energy and money inaugurated the first ship which came in the port. Since then, we have been growing almost at 20% per day. We have a capacity of 40 million tons in Jaigarh, and we are trying to increase this capacity to 80 million by 2020 and 150 million by 2025. As a company infrastructure, we have operating ports in Goa, we have this Jaigarh, and as sir was saying, we have a riverine port in Dharamtar, which serves our sea company, which is Golvi. And these three put together will do about 34 million tons this year. And in all these three ports, we are increasing capacity. And by 2020, we want to create a capacity of 200 million tons, of which we are also going to the East Coast, where about 250 million capacity will develop on the East Coast. And we have gone set outside India in Fujairah. We are taking a project which is a greenfield project, and also an O&M project. We have this vision of 200 million tons by 2020 and 300 million tons by 2025. This company, as we are focused in the Jaigarh port particularly, we have also focused on the connectivity in ourselves. We have done the 42 kilometer road here by investing about 50 crores here. Now, road is ready for opening up today. We are addressing the Jaigarh rail connectivity. We have also examined the pipeline connectivity to this port, where our partners are there today, where we are putting up LNG terminal, and we expect the LNG terminal to be ready by May next year and receive the permit in May next year for the floating ship regasification unit. Yep. Looking at continuously various cargoes, while we started this project to service the South Atlantic curve, but as we saw the need of the commercial cargo here, we have been continuously developing. So we will have various types of ships calling in this port, be it LNG, be it LPG, be it bulk carriers. You saw the Newcastle gas. Today, its name comes from Newcastle because it's the largest coal vessel in the world, which is loaded at Newcastle, Australia, and it is bigger than the Cape Sizes. That's how in the coal sector you have the largest Newcastle, and in the iron ore sector you have Ballinax, which I was talking about, that's the largest. Which we are almost ready to receive such. It requires higher depths, and we will create it as it is in the business case perfect to handle Ballinax. We have simulated ourselves to see whether we will be able to handle the largest container vessel, and I'm happy to share that yes, we can deliver a transshipment business develops in this region. And we have also examined that whenever a larger refinery comes into the region, can we service both ships directly as above? And once again, the whole trial and the technical and economical shows that this will be the location which would save a lot of money for the nation, and this particular port is used for bringing large food carriers. Since we are doing a 400,000 ton of Ballinax, we can do a 340,000 ton of large food carriers also. So we are talking about finally and it's always gone through here. We have issues here. Outside the border to sample those ships. So, once again, we are predicting the airport today, and we are saying that all the connectivity, rail, road, pipeline, coastal, inland water, all are getting created, and capacity build-up is happening. We are ready to take larger ships into the port and give the best service available. And definitely, a port needs capacity, a port needs cargo, a port needs connectivity, it
meets with customers, and when all the seeds are present, hopefully remain sustainable. So this company is wise to go at 30% from now on, and we're looking at creating a revenue of 4,000 crores by 2020 in this business, and for 60% EBITDA. Hence, we feel that in India at least, will be not number one, we should be positioned at number two in the phone and phone connectivity. So I thank you again that you are here and that is present today, and we are ready to take further questions. सेंट्रल कोर्ट बन जाएगा। अभी सारा बात या तो
मतलब साउथ में विशाखापट्टनम में जाता है या फिर वो मुंबई में आता है अपना जेल के लिए, तो ये पोर्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट सदर्न पार्ट ऑफ महाराष्ट्र और सदर्न इंडिया के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट पोर्ट बनने जा रहा है। और इसके लिए सड़क का जो काम है वो बहुत तेजी से हुआ है और गडकरी साहब के आशीर्वाद से ये रोड बना है। मैं आपको ये बताऊं कि मैं इस काम के ऊपर बहुत दिनों से लगा हुआ था, जब ये सरकार नहीं बनी थी, ना महाराष्ट्र में सरकार बीजेपी की थी और ना ही देश के अंदर मोदी साहब की सरकार थी, तो मैं ये 10 साल से इसके ऊपर काम कर रहा था कि ये सड़क बने, ये रेलवे का प्रोजेक्ट हो और इस पोर्ट को जो बेनिफिट मिलना चाहिए, जो इंडस्ट्रीज को इस पोर्ट के जरिए वो मिले, लेकिन ये नहीं हुआ। मेरी पहली मीटिंग फडणवीस साहब के साथ हुई, उन्होंने कहा बिल्कुल आप बताइए क्या करना है हम करेंगे। फिर मैंने प्रभु साहब से मिला और मैं गडकरी साहब से मिला, उन्होंने कहा आप एक डेट निश्चित करिए और उस दिन हम एमओयू साइन करेंगे। तो सुरेश प्रभु जी जो अभी यहाँ पर पहुंचे नहीं है वो कुछ देर में आने वाले हैं, तो उन्होंने और फडणवीस साहब के प्रेजेंस में हमने एमओयू साइन किया और पिछले एक साल में हमने ये प्रोजेक्ट को आज यहाँ पर स्थिति में ले आए हैं कि आज उसका फाउंडेशन स्टोन लेंग है और रेलवे का, और उसको हम पीपीपी के जरिए जिसमें कि मैरिटाइम बोर्ड 26% ले रहा है, कोंकण रेलवे 26% दे रहा है, मैरिटाइम बोर्ड 11% दे रहा है और 63% JSW इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्ट करेगा और ये रेलवे लाइन बनेगी जिससे कि माल सेंट्रल महाराष्ट्र में, वेस्टर्न महाराष्ट्र में कोंकण रेलवे के बाद सेंट्रल रेलवे से जुड़ सके। ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रोजेक्ट डेवलप होने जा रहा है। आज इस प्रोजेक्ट की ये जो डैगर पोर्ट है आज इसकी क्षमता करीब 30 मिलियन टन की है और हम इसको बहुत जल्द 100 मिलियन टन पे ले जाने वाले हैं, उसके लिए सारी तैयारी हो गई है। इसके अंदर एक बहुत बड़ा एलएनजी टर्मिनल बन रहा है, एक एलएनजी टर्मिनल रत्नागिरी में है जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है और ये प्राइवेट सेक्टर में हीरा रंजानी ग्रुप जो है वो इस एलएनजी टर्मिनल को बहुत तेजी से बना रहे हैं और उसके ऊपर भी बहुत तेजी से काम हो रहा है और उससे जितनी भी महाराष्ट्र की इंडस्ट्रीज है उनको बहुत बड़ा फायदा होगा, क्योंकि आज महाराष्ट्र की इंडस्ट्री तेल यूज कर रही है फर्नेसिस के अंदर जिसका पोल्यूशन भी होता है, नुकसान होता है। जब ये सस्ती गैस आ जाएगी तो सब गैस पे कन्वर्ट हो जाएगी, तो इसका भी हमको बहुत बड़ा एडवांटेज होएगा। इसके अलावा जो JSW इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर जयगढ़ पोर्ट के अलावा दो पोर्ट और हैं, एक गोवा में है और दूसरा धरमगढ़ में है और इसके अंदर भी हम लोगों ने ड्रेजिंग करके धरमगढ़ को भी बड़ा पोर्ट बनाया है और गोवा भी गडकरी साहब से, जब गडकरी साहब ने ये कुर्सी संभाली थी जब मंत्री पद लिया था, तो मैं पहले दिन उनके पास गया और मैंने कहा सर मेरी आपसे एक रिक्वेस्ट है, क्योंकि मेरी गडकरी साहब के साथ बहुत पुरानी जान पहचान है, तो मैंने कहा सर एक रिक्वेस्ट है, मुझे पता है आप ये काम कर सकते हैं। उन्होंने कहा बताइए, बोले मेरे मंत्रालय का होना चाहिए, मैंने कहा जी आपके मंत्रालय का है। तो मैंने कहा कि ये जितने भी हमारे देश में पोर्ट हैं ये सब अंग्रेजों के बनाए हुए हैं, हमारे देश में शायद ही इंडिपेंडेंस के बाद हमने शायद बहुत कम पोर्ट बनाए हैं, तो अंग्रेजों के जो पोर्ट्स हैं वो सब उस जमाने की जो ड्रेजिंग थी, जो डेप्थ थी वो करीब 8 मीटर से 10 मीटर की थी, उसी हिसाब से आज भी चल रहे हैं। तो आप इमीडिएटली इसको आप ड्रेजिंग करवाइए और इनको केप साइज करवाइए, क्योंकि हमारे देश को कम से कम 100 बहुत मतलब करीब करीब 6 से 7 डॉलर पर टन का सेविंग होगा। अगर हमारे पास 1000 मिलियन टन आता है तो 6-7 हज़ार मिलियन डॉलर की सेविंग होगी। तो उन्होंने कहा ये तो बहुत बड़ी सेविंग है, तो हम इसको इमीडिएट करेंगे और उन्होंने उसी समय टेंडर निकलवाए विद इन 3-4 मंथ में और उस काम को शुरू कराया और आज करीब करीब सारे पोर्ट, एलोन पोर्ट हो गया है और पारादीप हो गया है, ऐसे सारे पोर्ट की धीरे धीरे ट्रेनिंग चल रही है जिसको कि ये सब की सब केस साइज हो जाएगी। तो हमको हमारे देश में अकल की कमी नहीं है, हमारे पास सबके पास बहुत अकल है, बहुत इंटेलिजेंस है, हम लोग जाके नासा में रॉकेट अमेरिका की हेल्प करते हैं रॉकेट छोड़ने में, और लेकिन अगर लीडरशिप वीक हो तो हम आगे नहीं बढ़ सकते और यही हमारे देश का सबसे बड़ा दुर्भाग्य रहा आज तक। लेकिन अब स्ट्रॉन्ग लीडरशिप में हम डिसीजन ले रहे हैं और डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो मुझे पूरी उम्मीद है कि हमारा देश बहुत तेजी से आगे बढ़ेगा और इंफ्रास्ट्रक्चर जो एक वीक लिंक है हमारे देश में वो इतने स्ट्रॉन्ग लीडर्स के साथ में और जो कि डिसीजन लेने में चुकते नहीं है, जो डरते नहीं है, उसके लिए हम लोग अब इस रिजीम में, इस गवर्नमेंट में बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, चाहे वो महाराष्ट्र की गवर्नमेंट हो चाहे हमारे देश की गवर्नमेंट हो। तो ये हमारा बहुत सौभाग्य है कि हम लोग आज ऐसे हमारे साथ में मंत्रीगण हैं जो इस
देश को आगे बढ़ाने के लिए रात और दिन, मुझे लगता नहीं है कि वो शायद खाना खाने के लिए भी कुछ सोचते हैं, क्योंकि रात और दिन उनके दिमाग में यही है कि हम कैसे देश को बढ़ाएं। और यही उनके जो लीडर्स हैं नरेंद्र मोदी जी, वो भी खाली यही सोचते हैं कि हमको देश को आगे कैसे बढ़ाना है और हमारी जो जनता है उसको कैसे खुशहाल करें, यही एक ही मुद्दा है और हम उसी मुद्दे पर आगे चल रहे हैं। तो मैं एक बार फिर से फडणवीस जी का, गडकरी साहब का और सभी, और गीते साहब पर सभी महानुभाव का धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आज इतनी दूर यहाँ पर आए हैं हमको प्रोत्साहित करने के लिए। मैं उनका बहुत बहुत आभारी हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय राम। थैंक यू सो मच फॉर यह जब जो पोर्ट
आणि जेएचडब्ल्यू या कंपनीचे सर्वे सर्वा सन्माननीय श्री सज्जनजी जिंदल, महाराष्ट्राचे मंत्री सन्माननीय श्री रवींद्र चव्हाण, माझे सहकारी संसदेतील खासदार सन्माननीय विनायक राऊत, स्थानीय आमदार सन्माननीय उदय सामंत, जयगड फोर्टचे सन्माननीय कॅप्टन शर्मा, या लोकार्पण सोहळ्यासाठी उपस्थित असलेले उद्योग जगतातील आणि राजकीय क्षेत्रातील सर्व मान्यवर, भारत सरकार, राज्य सरकार, जिल्हा प्रशासन, या सर्व क्षेत्रातील सन्माननीय शासकीय अधिकारी, सर्व राजकीय पक्षांचे सन्माननीय पदाधिकारी आणि या सोहळ्याकरता उपस्थित असलेले बंधू आणि भगिनी, जेएसडब्ल्यू ग्रुपचा आणि माझा संबंध हा अतिशय जुना आणि जवळचा संबंध आहे. जयगड पॉवर असो किंवा जयगड फोर्ट असो, याच्या पायाभरणीपासूनचा माझा संबंध आहे. कारण सुदैवानं त्यावेळेला रत्नागिरी लोकसभा मतदारसंघाचं मी प्रतिनिधित्व करत होतो खासदार म्हणून. मी धन्यवाद देईन सज्जन जिंदल यांना, त्यांनी आज निवडे ते जयगड या रस्त्याचं लोकार्पणाची जबाबदारी माझ्या या ठिकाणी दिली आणि आज आपण जो रस्ता या ठिकाणी त्याचं लोकार्पण केलं, या उद्योगाबद्दल, उद्योग समूहाबद्दल सज्जन जिंदल यांनी आपल्या भाषणामध्ये इथं आपल्याला माहिती दिली आहे. वेळ कमी आहे, माझ्यानंतर नितीन गडकरी बोलणार आहेत, मुख्यमंत्री बोलणार आहेत, परंतु या सज्जन जिंदाल, विशेष करून सज्जन जिंदाल, म्हणजे जिंदाल उद्योग समूह आहेत, पण सज्जन जिंदाल या व्यक्तीबद्दल सुद्धा काही बोलण्याची आवश्यकता आहे. कारण माझा गेल्या अनेक वर्षांचा जो राजकीय अनुभव, ये जो डीजल का पंक्चर है, ये डबल शेड ट्रक के कारण उनका होने वाला है, और ये जो नई कंपनी से जब ट्रक खरीदी करेगा तो वो भी कंसेशन देगी, यानी ये जब नया ट्रक खरीदने के लिए जाएंगे तो पुराना ट्रक चार्ज करने के कारण उनको 6 लाख रुपए का सर्टिफिकेट मिलेगा, और 15 लाख रुपए का नया ट्रक जो यूरो 6 के एमिशन नॉर्म स्पेसिफिक होगा वो केवल 9 लाख रुपए में मिलेगा. मुझे लगता है कि दुनिया की भंगार हमारे देश में लेके आए, आप मेरे हर्षों को बजाय कीमत कीजिए. जो पुरानी गाड़ी है, पुराने ट्रक है, ये 18 मीटर का ड्राफ्ट होगा, तो 2 लाख टन की गाड़ियां जो है दबा दबा के इसमें लाएंगे, और पोर्ट के बाजू में जो एल्यूमिनियम, कॉपर, प्लास्टिक और स्टील मिलेगा उसके रिसाइकलिंग करके एटम ऑयल के पार्ट बनेंगे. आज ही हमारा देश एटम ऑयल में सभी ब्रांड हमारे यहाँ है, और ये सस्ता रॉ मटेरियल होने से हमारे एटोमोबाइल पार्ट सस्ते होंगे, और उसके कारण 2020 में अगर ये पॉलिसी अगर इंप्लीमेंट कर सकेंगे तो वर्ल्ड के नंबर 1 के एटोमोबाइल मैन्युफैक्चरर भारत होगा, और हमारे देश के सब गाड़ियां दुनिया में एक्सपोर्ट होगी. अभी एटोमोबाइल इंडस्ट्री 4.5 लाख करोड़ की है, अगर ये सक्सेस हुआ तो 20 लाख करोड़ की होगी, और देश में कम से कम 50 लाख युवाओं के हाथों को काम मिलेगा. इतना बड़ा ये पोर्ट में डेवलपमेंट है. हमारे यहाँ लकड़ी आती है कांडला में, उसमें फर्नीचर की बात है. अभी जेएसपीटी में स्पेशल इकोनॉमिक जोन जो तैयार कर रहे हैं उसमें 125,000 युवाओं को रोजगार मिल रहा है, और 4,000 करोड़ की इन्वेस्टमेंट आ रही है, और ये सब भूमि पुत्र जो है, जो बात अभी किसी जी ने कही, वही हमारा आग्रह है कि स्थानीय लोगों को रोजगार मिलना चाहिए. और इसके साथ साथ और एक महत्वपूर्ण बात है, मुख्यमंत्री जी भी उसके तरफ जरूर ध्यान देंगे, कि हमारे पूरे 750 किलोमीटर पर जो फिशरमैन है, मछुआर है, उनके लिए हमने एक योजना तैयार की है सागर वाला,
कि आज 11 नॉटिकल माइल तक अगर कोई फिशिंग करते हैं तो परमिशन देने का अधिकार राज्य सरकार का है, और 11 नॉटिकल माइल के अगर आगे जाते हैं तो फिशिंग करने का अधिकार यानी परमिशन देने का अधिकार भारत सरकार का है, मेरे विभाग का है। अब हमने एग्रीकल्चर मिनिस्ट्री के साथ और मेरे मिनिस्ट्री मिलकर एक नई योजना तैयार की है कि जो फिशरमैन 10-15 इकट्ठा होंगे, कॉपरेटिव सोसाइटी बनाएंगे, पब्लिक लिमिटेड कंपनी बनाएंगे, पार्टनरशिप कंसर्न बनाएंगे, वो उन 2.5 लाख रुपए शेयर कैपिटल अपना डालेंगे, 15 लाख रुपए हम सब्सिडी देंगे और 1 करोड़ से 1.25 करोड़ रुपए प्रधानमंत्री मुद्रा योजना में हम लोग कम इंटरेस्ट से फाइनेंस करेंगे। तो हमारे ये कोकण के मच्छीमार जो है वो 11 किलोमीटर के आगे जब जाएंगे समुद्र के अंदर 40-50 किलोमीटर नॉटिकल माइल तक जाएंगे तो फिशिंग का प्रोडक्शन आज जितना हो उससे 5 गुना बढ़ेगा, और 5 गुना बढ़ने के कारण प्रोसेसिंग और एक्सपोर्ट देश का महाराष्ट्र से होगा, देश से होगा, और एक फिशर मैन के लिए अपने जीवन में बदलने का एक बहुत सुधारा मौका मिलेगा। तो सागरमाला ये भारत सरकार का फ्लैगशिप प्रोग्राम है और इसमें 15 लाख करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट होने वाली है, और उसमें ये जो 200 मेजर और माइनर पोर्ट है जो स्टेट गवर्नमेंट और प्राइवेट पोर्ट है उसमें जयगढ़ में आज मुझे खुशी है कि डॉक पहली बार 18 मीटर करने का काम आपने किया, शायद हम भी गोवा में 18 मीटर करने में सक्सेस हो जाते हैं, और जैसे गीते जी कोकण में नहीं गोवा में भी लोग हैं, हमारे ग्रीन जज ने हमको चलते हुए काम को बंद करा दिया और स्टे दिया, अभी वो काम में 2-2.5 करोड़ की चपट लग गई और हमको नया हीलिंग ऑफिस भी करेंगे तो कॉन्ट्रैक्ट में भाग गया, अब नया टेंडर निकाल कर 2.5 करोड़ रुपए का चप्पल आएगी इन्वायरमेंट मानव सिंह है। अब काम बन पड़ा और वो जल्दी शुरू हो जाए, मुझे विश्वास है कि विकास और पर्यावरण दोनों एक दूसरे के साथ चला। मैं पर्यावरण के विरुद्ध नहीं बोली, मैंने कल ही ऑर्डर निकाला कि हर रोड के कंस्ट्रक्शन में मुंबई गोवा के लिए भी करेंगे कि हर कॉन्ट्रैक्टर ट्रांसप्लांटेशन के लिए 2-3 मशीन डेवलप हुई है ट्रक मॉडल वो करे भी करें और पहला प्रयास करें कि उसके पेड़ को ट्रांसप्लांट करें। अब जब ट्रांसप्लांट अगर फेलियर हुआ तो रोड, और इसलिए सब कॉन्ट्रैक्टर को ऑर्डर के लिए आप मशीन जल्दी करो और ट्रांसप्लांट करो। हम भी इन्वायरमेंट के प्रति संवेदनशील है पर रोजगार नहीं मिलेगा, गरीबी दूर नहीं हुई, विकास नहीं हुआ तो देश कैसे आगे जाएगा। और आज कोकण में सबसे बड़ी समस्या बेरोजगारी की, और बीते साल का मैं अभिनंदन करूँ कि पब्लिक में कभी कभी विचार न करके जनता के विकास के लिए बोल्ड और स्टैंड लेना पड़ता है, कोकण में यही बात होती है, नहीं तो कोई भी काम करो 2 आदमियों की 3 पार्टी और झगड़े चालू हो। मैं भी एक बार जब महाराष्ट्र में मंत्री था तो एक गांव में मैंने पुल बनाया था, इतना झगड़ा हुआ और इतना मेरा किट्टी किट्टी पड़ी, तो मैंने कहा दोनों पुल को मंजूर करो, मैंने दोनों पुल बनाया, यही एक ही लक्ष्य, मैंने बोला झगड़ा मत करो, हमको विकास के लिए साथ आना होगा, हमारी गरीबी भुखमरी और बेरोजगारी दूर करने के लिए साथ आना होगा, तभी देश का विकास होगा, हमारा भी विकास होगा। एक महाराष्ट्र के विकास में 18 मीटर ग्राफ से एक इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन की पोर्ट से डेवलपमेंट की एक नई ऐतिहासिक शुरुआत महाराष्ट्र में हो रही है। मैं विशेष रूप से सज्जन जिंदल जी का अभिनंदन करूंगा और महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री जी को भी बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा, और इसके आधार पर उनके मार्गदर्शन में इस पोर्ट में इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट के लिए जोन बनेगा, जैसे कोस्टल डेवलपमेंट जोन है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट जोन है, वैसे ये कोस्टल पोर्ट डेवलपमेंट इंडस्ट्रियल जोन आएंगे और कोंकण के हजारों लाखों युवाओं को रोजगार भी मिलेगा, और मेरा विश्वास है इससे कोंकण समृद्ध और संपन्न होंगे। मैं फिर से एक बार देवेंद्र जी को और सज्जन जी को दोनों का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूँ, और कोंकण की जनता का भी अभिनंदन करते हुए फिर से एक बार शुभकामनाएं देते हुए मेरी बात को समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।